सुबह उठकर मैं सबसे पहले गर्म पानी पीता हूँ। एंड वाइल कैंपिंग इस काम को आसान बनाती है एनम की पोर्टेबल इलेक्ट्रिक केटल। इसमें पानी झट से गर्म हो जाता है। इसमें 4 मोड्स है: बॉयल, स्टीम, वार्म एंड मिल्क। बस तेरे पक्के दिल से तुझे पुकारा था। हो कभी कभी सोचता हूँ तेरी आंखों से सच्चा कुछ देखा ही नहीं। तो झटपट नूडल्स बनाने हो या कॉफी, इसकी हेल्प से सब काम जल्दी हो जाते हैं। हल्की, पोर्टेबल एंड पावरफुल, द एनम इलेक्ट्रिक केटल इज योर परफेक्ट ट्रैवल कंपेनियन।